कि बाइक की आवाज़ कैसी आएगी। तो गाइस ये इस बाइक की ओरिजिनल आवाज़ है। आज हमारे पास है ये बिगेस्ट भोपू। तो इस भोपू को हम लगाने वाले हैं अपनी बाइक के एग्जॉस्ट यानी कि साइलेंसर के अंदर, और फिर देखने वाले हैं कि बाइक की आवाज़ कैसी आएगी। क्योंकि गाइस नॉर्मल बाइक की आवाज़ बहुत कम आती है, और इस तरह के भोपू को डिज़ाइन इसलिए किया जाता है कि वो आवाज़ को काफ़ी ज़्यादा लाउडनेस और दूर तक भेज सके। तो हम इसे लगाने वाले हैं इस बाइक के यहाँ पे एग्जॉस्ट की जगह पे, साइलेंसर पे, और फिर इस बाइक को चला देंगे। फिर देखते हैं कि बाइक की आवाज़ कैसे आने वाली है, क्या एक सुपर बाइक जैसी हो सकती है या कुछ नया हमें देखने को मिलेगा। तो यार ये काफ़ी क्रेजी एक्सपेरिमेंट है, तो लेट्स सी इसे ट्राई करते हैं। वीडियो को लाइक कर देना। तो यार गाइस एक बार आपको बाइक की ओरिजिनल आवाज़ सुना देता हूँ और फिर लगाते हैं इसके अंदर भोपू। ओके, तो गाइस अभी देख सकते हो नॉर्मल बाइक की आवाज़। तो गाइस ये इस बाइक की ओरिजिनल आवाज़ है, और अब इस भोपू को लगाते हैं और फिर देखते हैं कि बाइक की आवाज़ में क्या बदलाव होता है। तो यार यहाँ पे देख सकते हो इस बिगेस्ट भोपू को हमने अपनी बाइक के एग्जॉस्ट के अंदर लगा दिया है, और अब इसे चला के देखते हैं कि बाइक की आवाज़ कैसा आने वाली है। तो गाइस चलाना इसको, मतलब नौरथ चला रहा है बाइक को, और देखते हैं इसकी आवाज़ में क्या बदलाव होते हैं। तो यार ये तो काफ़ी ज़्यादा क्रेजी है। ओ गाइस आवाज़ में लिटरली बदलाव है, ये देखो पहले से थोड़ी अजीब आ रही है। ये देखो यार ये तो सच में हो रहा है यार, मैंने भी नहीं सोचा था कुछ ऐसा होगा। ये देखो आवाज़ इसकी की, तो यार आवाज़ में बदलाव तो हुआ है यार। ये देखो यार काफ़ी क्रेजी। तो यार ज़्यादा तो यहाँ पे नहीं, लेकिन थोड़ी बहुत आवाज़ में बदलाव तो है यार, थोड़ी अजीब तरीके से इसकी आवाज़ आ रही है। देखते क्या होता है। ओके, ये देख सकते हो गाइस, पहले से फ़र्क तो है यार बाइक की आवाज़ में। ये देखो तो यार गाइस इस क्रेजी एक्सपेरिमेंट को आपके भाई ने इसे ट्राई करके देखा है, और ये काफ़ी ज़्यादा इमेजिंग है। ये देखो आवाज़ थोड़ी बहुत चेंज हो जाती है, ज़्यादा तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन ज़्यादा तो इस बाइक के अंदर फिल्टर आते हैं, इसके अंदर वो नॉर्मल आवाज़ होती है, बट थोड़ी बहुत यहाँ पे इस भोपू के कारण थोड़ी सी अजीब आ रही है। ये देखो भोपू को हमने कुछ इस तरह लगाया है। ये देखो तो यार ये तो काफ़ी ज़्यादा क्रेजी है। तो आई होप आपको ये अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक कर देना। मिलती है इसकी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।